नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं आज यानी 10 अगस्त 2018 को फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए रेलवे एएलपी के कुछ क्वेश्चंस की जो अभी तक हमें मिले हैं। लगभग हमें सारे क्वेश्चंस जीके एंड जीएस के मिल गए हैं, तो हम उसे पूरे सॉल्यूशन के साथ देखेंगे। इसके साथ साथ हम आगे भी इसी तरीके से आपके पास डेली जो भी एग्जाम होंगे उसके क्वेश्चंस फुल सॉल्यूशन के साथ लेके आते रहेंगे। और कल भी हमने 2 शिफ्ट के क्वेश्चंस लाया था, तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इसके हमेशा इन्फॉर्मेशन मिलती रहे कि हम कौन कौन से वीडियो ला रहे हैं। तो आप कभी भी हमारे कोई भी वीडियो मिस ना करो, इसके लिए आपको सब्सक्राइब करने के बाद बगल के बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन से हम देख रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कैसे कैसे हमारे एग्जाम हुए थे। सेक्शन वाइज हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम देख रहे हैं मैथमेटिक्स की। मैथ में आपके किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए थे। मैथ्स के क्वेश्चंस इजी थे। अगर आपने 18 से 19 अटेम्प्ट कर लिया तो आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे अटेम्प्टर माने जाओगे, आपका सिलेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट बात करें, एवरेज स्टूडेंट्स 18 से 19 ही अटेम्प्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की, तो उसके क्वेश्चन आपके इजी टू मॉडरेट थे। 16 टू 17 आपने अटेम्प्ट किया तो आपने सही अटेम्प्ट किया है। जनरल साइंस के इजी टू मॉडरेट थे। अगर आपने 15 टू 16 अटेम्प्ट किया तो बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया है। जनरल अवेयरनेस जो कि करंट अफेयर्स पे थे उसके क्वेश्चन आपके ईजी थे। 8 टू 9 पूछे, अगर आपने अटेम्प्ट किया तो बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया। यानी कि अगर ओवरऑल पेपर की बात करें तो आपके इजी ही थे। अगर आपने 61 टू 63 अटेम्प्ट किया तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा अटेम्प्ट किया है। अब बात करते हैं टॉपिक वाइज। सबसे पहले बात कर रहे हैं हम किस चीज़ की, तो मैथमेटिक्स की। मैथ्स में आपके सबसे पहले हम देख रहे हैं एसआईसीआई की। एसआईसीआई से आपके 3 क्वेश्चंस पूछे गए थे जो कि इजी माने जा रहे हैं। मेंसुरेशन से 2 क्वेश्चंस थे, इजी माने जा रहे हैं। प्रॉफिट एंड लॉस से आपके 1 क्वेश्चन पूछे गए थे जिन्हें इजी माना जा रहा है। एज से 3 क्वेश्चंस थे, इजी माने जा रहे हैं। टाइम एंड वर्क से भी 3 क्वेश्चंस थे, इजी माने जा रहे हैं। ज्योमेट्री से 1 क्वेश्चंस थे, इजी माने जा रहे हैं। स्पीड एंड डिस्टेंस से 2 क्वेश्चंस थे, इजी माने जा रहे हैं। एवरेज से भी आपके 1 क्वेश्चंस थे जिन्हें इजी माना जा रहा है। पार्टनरशिप से भी 2 क्वेश्चंस थे, इजी टू मॉडरेट माने जा रहे हैं। परसेंटेज से 2 क्वेश्चंस थे, इजी माना जा रहा है। यानी ओवरऑल पेपर आपका इजी था मैथ्स का। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की। तो रीजनिंग में सबसे पहले हम देख रहे हैं किस चीज़ के बारे में हम देखेंगे, टॉपिक वाइज हम देख रहे हैं तो साइलोलिज्म की बात करते हैं। साइलोलिज्म में 4 से 6 क्वेश्चन पूछे गए थे, मॉडरेट माने जा रहे हैं। वेन डायग्राम के 2 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। तो हमारे पास क्वेश्चंस रीजनिंग और मैथ्स के एग्जैक्ट नहीं आ पा रहे, तो अगर आपने आज एग्जाम दिए तो आप प्लीज़ हमें क्वेश्चन जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। और अगर आपकी एग्जाम आने वाले टाइम में तो आप उसके भी क्वेश्चन हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए। अब देखते हैं नेक्स्ट मैथमेटिकल कैलकुलेशन की। तो उसके 2 क्वेश्चन पूछे गए थे, इजी माने जा रहे हैं। मिरर इमेज से 1 क्वेश्चन पूछे गए थे, इजी माने जा रहे हैं। ऑड वन आउट से 1 क्वेश्चन था, इजी माना जा रहा है। कोडिंग डिकोडिंग से 2 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। एनालॉजी से 2 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। सीरीज से भी आपके 2 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। डायरेक्शन से 1 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से आपके 4 से 5 क्वेश्चन थे जिन्हें मॉडरेट माना जा रहा है। काउंटिंग फिगर से 1 क्वेश्चन थे, इजी माने जा रहे हैं। ओवरऑल आपका पेपर मॉडरेट था। अब बात कर लेते हैं जनरल साइंस की। तो जनरल साइंस के हम क्वेश्चन की बात करें तो आपका फिजिक्स से 7 टू 8 क्वेश्चन थे, इजी टू मॉडरेट माना जा रहा है। केमिस्ट्री से 6 टू 7 क्वेश्चन थे, इजी टू मॉडरेट। बायोलॉजी से 5 टू 6 थे, इजी। और ओवरऑल पेपर की बात करें तो इजी टू मॉडरेट था। अब बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस की। आपसे पहला क्वेश्चन मैं बता दूं, आपसे सबसे फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में मैं बात कर लेती हूँ। कह रहे कि चांद पर बम फटेगा, तो चांद पर अगर बम फटेगा उसके बारे में पूछा था कि चांद पर बम फटेगा तो उसकी आवाज़ हमें कब सुनाई देगी। तो उसकी आवाज़ जो है हमें बिल्कुल नहीं सुनाई देती है। चांद पर अगर बम फटेगा तो उसकी आवाज़ हमें बिल्कुल भी नहीं सुनाई देगी। यही इसका आंसर होगा आपका, बिल्कुल नहीं सुनाई देगी। फिर आपसे था यूनिट ऑफ फोर्स के बारे में पूछा था कि फोर्स का यूनिट क्या होता है। तो फोर्स का यूनिट हमारा क्या होता है, तो फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 है। यूनिट ऑफ मोमेंटम आपसे पूछा था, तो यूनिट ऑफ मोमेंटम हमारा क्या होता है, ये भी आपका आज का क्वेश्चन था कि यूनिट ऑफ मोमेंटम होगा क्या। तो यूनिट ऑफ मोमेंटम हमारे होते हैं, आपका बहुत ही ज़्यादा इजी है। फोर्स के यूनिट के बारे में पूछा तो न्यूटन, मोमेंटम के यूनिट के बारे में पूछा तो किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आपका होता है मोमेंटम का यूनिट। अब बात कर लेते हैं एटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर, ये आपका एसआई यूनिट होता है। अब हम देखते हैं एटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर कितना होता है। तो कॉपर का एटॉमिक नंबर जिसे हम सीयू से डोनेट करते हैं 29 होता है। फिर आपसे पूछा था केमिकल नेम ऑफ विटामिन सी, तो केमिकल नेम ऑफ विटामिन सी क्या होता है, तो एस्कॉर्बिक होता है, एस्कॉर्बिक।
फिर बात कर रहा था इन्वेंटर ऑफ टेलीफोन, तो टेलीफोन के इन्वेंटर कौन है, तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। आप ग्राहम बेल याद रख सकते हो, टेलीफोन के इन्वेंटर थे ग्राहम बेल, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। फिर आपसे पूछा था फर्स्ट एलिमेंट ऑफ मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल हमारा कौन सा है, तो मेंडलीफ के द्वारा दिया गया। तो उसका फर्स्ट एलिमेंट हमारा कौन सा था, तो हाइड्रोजन था। अब बोल रहा है सूर्य में ऊर्जा कैसे बनती है, ये आपसे पूछा था कि सूर्य में ऊर्जा कैसे बनती है। तो सूर्य में ऊर्जा आपकी बनती है, इसके ऑप्शन हमें नहीं पता है, तो ऑप्शन के अनुसार इसके आंसर होंगे। ऐसे ये हीलियम से बनती है, 4 हीलियम में 2 हीलियम रिएक्शन करके बनता है, और इसे हम न्यूक्लियर फ्यूजन भी कह सकते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फ्यूजन के द्वारा भी बनती है, इसके ऑप्शन पे आपका डिपेंड करता है। फिर आपसे पूछा था कि आरबीसी, कल आपसे पूछा था कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, आज पूछा है कि आरबीसी की मृत्यु कहाँ होती है, तो आरबीसी की मृत्यु आपकी होती है प्लीहा में। नेक्स्ट है हमारा बीच पार्ट इज लोकेटेड ऑन द टॉप ऑफ फ्लावर। फ्लावर के टॉप में कौन सा पार्ट होता है, ये भी आपके ऑप्शन पर ही डिपेंड करता है। टॉप में आपका स्टिग्मा हो सकता है, ओवरी हो सकता है, कुछ भी आपका हो सकता है, तो ये आपके ऑप्शन पे डिपेंड करता है। फिर आपसे पूछा था प्रोटीन के बारे में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रोटीन किस चीज का बना होता है, तो अमीनो एसिड का होगा। फिर आपसे पूछा था हीलियम के बारे में कि हीलियम के आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो 2 होते हैं। नेक्स्ट था हाउ मेनी वर्टिब्रल कॉलम्स आर इन द ह्यूमन विंग्स, ह्यूमन विंग्स में कितने वर्टिब्रल कॉलम होते हैं, तो मेनली आपके 32 होते हैं। एक आध 2 नंबर कभी कभी आगे पीछे करके भी एग्जाम में दे देते, तो हमारे पास ऑप्शन नहीं है। फिर आपसे पूछा था पैरासाइट ऑफ मलेरिया, मलेरिया के परजीवी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, तो मलेरिया का परजीवी हमारा होता क्या है, ये आपका क्वेश्चन था। तो मलेरिया के परजीवी हम बोलते हैं प्रोटोजोआ को। और अगर बात करें तो प्लाज्मोडियम, आपके ऑप्शन में प्लाज्मोडियम भी हो सकते हैं, प्रोटोजोआ या प्लाज्मोडियम। फिर आपसे पूछा था सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट के बारे में कि सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट कितने डिग्री पे एक दूसरे के बराबर होते हैं, तो -40 पे। -40 डिग्री सेंटीग्रेड इक्वल हमारा होता है किसके, तो -40 डिग्री फ़ारेनहाइट के। -40 डिग्री पे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल होते हैं। फिर ये क्वेश्चन आपको कल भी पूछा था, आज भी पूछा है, किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है, तो कौन से धातु को चाकू से काट सकते हैं, तो वो आपका कल भी आपके ऑप्शन में सोडियम ही दिया था, आज भी सोडियम दिया। इसके साथ साथ एक पोटेशियम भी होता है जिसे हम चाकू से आसानी से काट सकते हैं। फिर आपसे पूछा है डिस्कवरर ऑफ ब्लड ग्रुप, आपसे किस चीज के बारे में पूछा है, तो आपसे पूछा था डिस्कवरर ऑफ ब्लड ग्रुप के बारे में कि ब्लड ग्रुप के डिस्कवरर कौन है, तो आपके कार्लैंड स्टीनर। आपको मैं यहाँ पे लिख देती हूँ आपका कौन से होंगे, तो कार्लैंड स्टीनर। फिर अब बात कर लेते हैं हु वाज द फ्लैग बियरर इन ओलंपिक गेम्स 2016। ओलंपिक गेम्स 2016 में कौन फ्लैग बियरर थे, तो अभिनव बिंद्रा। आपका वो कैमा ओलंपिक था, तो 22nd ओलंपिक था। फिर हु इज द ऑनर ऑफ स्पाइस जेट, तो स्पाइस जेट के ऑनर कौन है, तो सन ग्रुप ऑफ इंडिया, सन ग्रुप ऑफ इंडिया है आपके स्पाइस जेट के ऑनर। फिर है हमारा क्वेश्चन नीरज चोपड़ा इज रिलेटेड टू विच गेम, तो नीरज चोपड़ा किस चीज के से रिलेटेड है, तो जेवलिन थ्रो, भाला को फेंकने का जो गेम होता है उससे रिलेटेड है। इन्होंने इसमें सिल्वर मेडल भी जीता है। और अगर बात किया जाए तो कितना थ्रो मारा था, तो 79.3 मीटर थ्रो मारा था। फिर हु इज द डायरेक्टर ऑफ CAG, कैग के डायरेक्टर कौन है, तो राजीव महर्षि। इसके साथ साथ आपका एक क्वेश्चन यहाँ पे टाइपिंग हमारा छूट गया है, क्वेश्चन नंबर 22, फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवंशिकी के जनक के बारे में पूछा था, फादर ऑफ जेनेटिक्स के बारे में, तो आनुवंशिकी के जनक कौन है, तो मेंडल है, मेंडल। इसके साथ साथ अगर कुछ और भी क्वेश्चंस देख लें और कौन कौन से टॉपिक से पूछे गए थे, हमारे पास कोई क्वेश्चन नहीं आ पाए हैं, तो हम वो भी देख लेते हैं कि कौन कौन से टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आपको पूछा क्या क्या गया था कल से रिलेटेड, तो आपके बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आज पूछे गए थे। तो आपसे और भी कौन कौन से क्वेश्चन जो छूट गए हैं वो मैं देख लेती हूँ। आपसे पूछा था ओम्स लॉ से रिलेटेड था, कल स्टेटमेंट दिया था, आज कुछ और था, ये हमारे पास क्वेश्चन नहीं आ पाए, ओम्स लॉ से रिलेटेड था। उसी तरीके से आपकी पीरियोडिक टेबल से 2 क्वेश्चन पूछे गए थे, ये भी हमें नहीं आ पाए हैं। और करंट अफेयर्स के बहुत सारे क्वेश्चंस मिले हैं, बहुत सारे नहीं मिले। फिर आपका पूछा था रक्त के थक्का जमने के बारे में, इसके भी हमारे पास क्वेश्चन नहीं आ पाए। तो इतने ही क्वेश्चन हमारे पास आए थे। अब अगर रीजनिंग के क्वेश्चन देख लेते हैं, तो रीजनिंग का एक हमारा क्वेश्चन पूछा था एनालॉजिक से रिलेटेड था, बुक रेशियो सेल्फ प्रोपोर्शनल हमारा बोल रहा था क्लॉथ रेशियो व्हाट, तो इसमें तो आपको रिलेशनशिप डालने होते हैं। तो बुक का रिलेशनशिप अगर सेल्फ से, तो क्लॉथ का रिलेशनशिप किससे होगा, तो वार्डरोब से होगा, यानी अलमीरा से होगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट एक हमारा स्टेटमेंट का क्वेश्चन था, ऑल कैप्स आर बुक्स था, ऑल कैप्स आर बुक्स एंड ऑल बुक्स आर पेन।
ऑल बुक्स आर पेन। तो इसमें हमारा कंक्लूजन क्या दे रखा था, ये तो हमारा स्टेटमेंट है। कंक्लूजन के बारे में देख लेते हैं कि हमें कंक्लूजन क्या दिया था। तो कंक्लूजन था सम कैप्स आर नॉट पेन, सम कैप्स आर नॉट पेन। एंड फिर हमसे क्या पूछा था, सेकेंड कंक्लूजन था सम पेन्स आर नॉट बुक, सम पेन्स आर नॉट बुक्स। तो हमने आपको क्या बताया कि स्टेटमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो भी हमारा आता है सैलोलिज्म से, हम सैलोलिज्म कहते हैं, तो सैलोलिज्म के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें वेन डायग्राम का यूज करना होता है। तो ऑल कैप्स आर बुक्स, तो ये कैप के लिए बना दिया सर्कल और ये बुक के लिए बना दिया। फिर ऑल बुक्स आर पेन, इस तरीके से सर्कल बना दिया। कह रहे सम कैप्स आर नॉट पेन, तो नहीं सारे कैप पेन होंगे क्योंकि कैप तो छोटा में है, तो फर्स्ट ऑप्शन गलत। फिर सम पेन्स आर नॉट बुक्स, सम पेन्स आर नॉट बुक, तो सम पेन्स आर नॉट बुक्स ये आपसे पूछा था, तो सही बात है, कुछ पेन तो हमारे बुक नहीं होंगे। इस तरीके से आपके क्वेश्चन एग्जैक्ट शायद यही थे। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन। इसी तरीके से अगर आपके पास भी कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करो और हम इसी तरीके से आगे भी वीडियोस लाएंगे जैसे ही हमारे पास क्वेश्चन आएंगे। देन बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।